माय चैनल। आज हम सीखेंगे आपके फ़ोन का वॉल्यूम एकदम लो हो चुका है तो इसे कैसे बूस्ट करें। बूस्ट करने के लिए आप पहले अपना प्ले स्टोर ओपन करें, वरना ऐप स्टोर कोई भी ओपन कीजिए, उसमें सर्च करें वॉल्यूम बूस्टर। सर्च करने के बाद फर्स्ट वाले एप्लीकेशन को क्लिक करके डाउनलोड कर लें। मैंने डाउनलोड कर लिया है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। टाइम वेस्ट नहीं होने के लिए मैंने पहले से ही डाउनलोड कर लिया था। वार्निंग को पढ़ के ओके कर दे। ये आपका रिस्क होगा, आपका फ़ोन डैमेज हुआ होगा तो 40% तक ही करें, वरना आपका फ़ोन डैमेज हो सकता है। वरना 19 या 20 तक रखें, आपका फ़ोन तभी भी अच्छे से काम करेगा। वरना आपका स्पीकर डैमेज हो सकता है पूरी तरीके से। अब 20% तक करने के बाद आप कोई भी सॉन्ग प्ले कीजिए, वीडियो देखें, आपका वॉल्यूम एकदम क्लियर आवाज़ में वॉल्यूम बूस्ट हुआ रहेगा। तो मेरी वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए। आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। आप सब्सक्राइब करते हो तो मुझे मोटिवेशनल मिलता है और वीडियो बनाने के लिए। आपका कोई भी डाउट मेरे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वरना मेरे जीमेल आईडी पे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं नेक्स्ट अनदर वीडियो में।